हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल स्टडी मटेरियल। और हम इस वीडियो में एसएससी एग्ज़ाम 2023 को लेकर बात करेंगे। देखिए, एक नोटिस जो है जारी किया गया था परसों एसएससी की तरफ से, लेकिन उसकी वीडियो अपलोडेड नहीं हो पाई किसी कारणवश, क्योंकि हम आउट में थे। और इस वीडियो में हम जानेंगे टाइपिंग टेस्ट जो आपका रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है, और देखेंगे कि नोटिस किस एग्ज़ाम से रिलेटेड है। क्योंकि हमारे चैनल पर जितने भी एग्ज़ाम हैं, एसएससी के कोई सा भी एग्ज़ाम हो, सारे एग्ज़ाम्स के नोटिस आपको उपलब्ध कराए जाते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए दोस्तों, ये नोटिस है आपका, आप इसे देख पा रहे हैं। यहाँ पर डेट भी दे रखा है। डेट है आपका 6/7/2023, 6 जुलाई का नोटिस है, ठीक। और बाकी का आप देख सकते हैं, डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट ऑफ एनुअल डिपार्टमेंटल टाइप राइटिंग स्किल टेस्ट 2021। द एनुअल डिपार्टमेंटल टाइप राइटिंग स्किल टेस्ट फॉर द ईयर 2021 वाज कंडक्ट बाय द कमीशन एट चंडीगढ़ में, दिल्ली में, प्रयागराज, कोलकाता, गुवाहाटी, रायपुर, मुंबई, चेन्नई एंड बेंगलुरु सेंटर्स। इन सेंटर्स पर यह एग्ज़ाम किया गया था। आउट ऑफ 574 कैंडिडेट, ठीक है ना, 574 कैंडिडेट जो थे, इन्होंने एग्ज़ाम दिया था ये। हु अपीयर्ड इन द एनुअल डिपार्टमेंटल टाइपिंग टेस्ट 2021। 185 कैंडिडेट हैव क्वालिफाइड एंड 68 कैंडिडेट आर डीम्ड टू हैव मेड ए जेन्युइन अटैम्प्ट, ठीक है ना। जिन्होंने 68 कैंडिडेट जो है, इन्होंने अच्छे से अटैम्प्ट किया है इस एग्ज़ाम को। बाकी की 185 कैंडिडेट क्वालिफाइड किए हैं। द लिस्ट ऑफ 185 क्वालिफाइड कैंडिडेट्स, लिस्ट 1 एंड 68 कैंडिडेट लिस्ट टू डीम्ड टू have made a genuine attempt have been uploaded on the website of commission। यानी कि ये आपका टाइप राइटिंग जो है स्किल टेस्ट का जी नोटिस है, हमने आपको दिखाया कि 6 जुलाई का नोटिस है, ये परसों का। तो जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका एग्ज़ाम 2023-21 में हुआ था, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण सूचना है, ठीक है ना। उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, तो वो अब आगे की प्रोसेस जो भी है उस प्रोसेस को आगे ज़रूर बढ़ाएं। तो दोस्तों, ये वीडियो थी आज की। ऐसे ही अपडेट के लिए, एसएससी से जुड़े हुए सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।